आज मैं मसाला टी बनाने जा रही हूँ, जिसको कि काढ़ा भी बोलते हैं। और ये इसके बहुत ही फ़ायदेमंद है ये, जो कि सर्दी खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और गले की खराश के लिए भी इसका बहुत अच्छा फ़ायदा होता है, जिसको कि आप दिन में 2 या 3 बार यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको सर्दी खांसी या गले में खराश है, और आप इसको ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मसाला टी बनाने के लिए मैंने लिया है दालचीनी, काली मिरी, लौंग, 2 इलायची लिया है, अदरक लिया है, सौंफ लिया है। ये जो मैंने इंग्रेडिएंट्स लिए हैं, इनको मैं अच्छी तरह से पीस लूँगी। अभी मैं मसाले को इसमें डाल के पीस लूँगी। मसाला पीसते टाइम इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। मसाले को अच्छे से पीस लिया है। अभी मैं इसको एक चम्मच में निकाल के प्लेट में रख रही हूँ। जो ये सौंफ ली थी हमने, उसको मैंने पीसा नहीं है साथ में, इसको हम लोग चाय पत्ती के साथ ही ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, अभी मसाला टी बनाना हम लोग शुरू करते हैं। और आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट्स दें, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले और मैं और भी अच्छे वीडियो। अभी सबसे पहले मैं इसमें पानी ऐड कर दूंगी, जो कि मैंने 1 बड़ा कप लिया है और मैं 2 लोगों के लिए चाय बना रही हूँ। तो सबसे पहले पानी, गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। ये पानी गर्म हो चुका है। अभी मैं इसमें चाय पत्ती ऐड कर दूंगी। उसके बाद जो सौंफ ली है वो भी साथ में ऐड कर दूंगी। अभी जो मसाला मैंने पीस लिया है उसको भी ऐड कर दूंगी और इसको अच्छे से काढ़ लेंगे। बहुत ही अच्छा कलर आ रहा है चाय का। अभी मैं इसमें शक्कर ऐड कर रही हूँ। शक्कर आप लोग अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितनी आपको यूज़ में आती है। अभी इसमें मैं पिंच ऑफ सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। नमक मैंने इसके लिए ऐड किया है क्योंकि इसका टेस्ट भी अच्छा आता है और ये गले की खराश के लिए अच्छा रहता है। आप अपने हिसाब से थोड़ा सा हल्का सा डालें, मतलब ज़्यादा नहीं डालना है। अभी इसको मैंने अच्छे से काढ़ लिया है। देखो, अभी इसकी क्वांटिटी भी कम हो गई है। अभी मैं इसमें दूध ऐड कर दूंगी। अभी इसको अच्छी तरह से बॉईल कर लेंगे। अभी देखिए, इसका कलर भी और ज़्यादा डार्क हो रहा है। बीच बीच में इसको थोड़ा हिलाते रहेंगे। ये चाय बॉईल हो रही है, इसको अच्छे से हमें बॉईल कर लेना है। इसके लिए इसका नाम काढ़ा भी है। फ्रेंड्स, अभी मसाला हर्ब टी बनके रेडी हो चुकी है। आपको मेरी रेसिपी पसंद आए, मेरे चैनल को लाइक करें। Thanks for watching my video. Subscribe it and also follow me in Facebook and Twitter. Thank you.